गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो अभी जस्ट सालती पे जा रहे हैं दुकान पर ही, तो सालती पे ब्रॉड शूट होता रहते हैं। वही मोटर सालती ब्रॉड शूट होता है, सालती भी ब्रॉड शूट होता है। तो अभी तो देरी ही बारिश होता है। अभी भी सुबह में बारिश बहुत तेज़ हुआ है, तो ये बरसाती लिए नहीं हम बोल चुके हैं। तो चलते हैं दुकान पे, थोड़ा देर पहुँचने वाले हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. देखिए रोड का बहुत ही बुरा हाल है। अभी देखिए कितना बुरा हाल है। नया रोड बना है, देखिए कितना बुरा रोड है। देखो जान जो था ना, जान ले चुका है आदमी। पैंचा उड़ा दिया इसका पूरा। यहाँ से सीधे हाईवे पर Close till I get up. Time is barely on our side. सोते उठे हैं तो मुँह हाथ धो लिए, तो चाय बन चुका है, तो चाय पीते हैं। तो ये बारिश बहुत ही तेज़ हो रहा है। आप दिखाते हैं आपको बैठते हैं वहाँ इतना तेज़ हो रहा है, बहुत ही तेज़ बारिश हो रहा है। दूरा पे भी पानी ज़्यादा हुआ है वहाँ। देखिए बुझा रहा है कि नहीं, पड़ रहा है नहीं बुझा रहा होगा। पूरा बहुत तेज बारिश हो रहा है। We'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. पूरा यहाँ से वहाँ तक पूरा बहुत ही सारा यहाँ पे पानी, बारिश जो हुआ था इसी वजह से बहुत ही ज़्यादा पानी रोड पे पानी आ चुका है। ठीक ना, तो अभी बहुत ही दूर है, दिखाते हैं, बैठते हैं वहाँ से। वीडियो पे कंटिन्यू रहिए। वहाँ पूरा पानी रहती है। गुड मॉर्निंग। तो फाइनली मेरा चाय बन चुका है, डेली तरह आज भी। तो चाय पीते हैं, नहाते हैं। सब जगह ही बारिश पानी हाँ।
तो पहले पानी पीते हैं, क्योंकि चाय पीने से पहले पानी पीना ही चाहिए सुबह सुबह, ठीक है। पीते हैं चाय, तो चाय पीते मिलते हैं आपसे वीडियो पे, कंटिन्यू रहिए, क्योंकि मेरा वीडियो थोड़ा लेट से आ रहा है, एक दिन बीच होते, तो इस दिन के बाद डेली वीडियो मिल जाएगा सुबह 8 बजे, ठीक ना। और काम में फंसे हुए हैं, इसी वजह से एक दिन बीच होते वीडियो आ रहा है, तो वीडियो पे कंटिन्यू रहिएगा। तो फाइनली जस्ट अभी हम निहाल के रेडी हो चुके हैं, देखिए निहाल लिए हैं, तो चलते हैं माई वाच, तो चलते हैं दुकान पे, कि दुकान तो सामान सब जो है ना पूरा इधर उधर हो चुका है, क्योंकि उसको सजाना पड़ेगा, ठीक ना। चलते हैं फटाफट दुकान पे, मौसम भी खराब हो रहा है, तो मम्मी से सामान आना है, तो मम्मी झोला दी है अभी, हो रहा है झोला, तो चलते हैं दुकान पे, मिलते हैं फटाफट। ऐसा वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, तो मिलते हैं इस ब्लॉग में, तो इतना ही, जय।